इस वीडियो में जानेंगे कि हेलीकॉप्टर कैसे उड़ता है। हेलीकॉप्टर के ऊपर और हेलीकॉप्टर के पीछे आपने पंख तो देखा ही होगा। ऊपर वाला पंख हवा को तेजी से नीचे की तरफ ढकेलता है और पीछे वाला पंख हेलीकॉप्टर को संतुलन बनाने में दाएं बाएं मुड़ने में मदद करता है। यह पूरी क्रिया न्यूटन के थर्ड लॉ ऑफ मोशन पर आधारित होती है। इस नियम के अनुसार हर क्रिया की प्रतिक्रिया होती है, यानी कि यदि आप किसी वस्तु पर फोर्स लगाते हैं तो वो वस्तु भी उतना ही फोर्स आप पर लगाएगी। इसी नियम के अनुसार हेलीकॉप्टर उड़ता है।